सर्दी जुकाम होने के बाद घरेलू इलाज के तौर पर आज हम बनाने वाले हैं आयुर्वेदिक अदरक तुलसी की चाय। सबसे पहले आपको एक पतीला लेना है। यहाँ पर मैं 2 कप चाय बना रहा हूँ, इसलिए मैंने 2 कप पानी लिया है। पानी को अच्छे से बॉईल होने देना है। उसके बाद में आपको डालना है चाय पत्ती, उसको भी अच्छे से बॉईल होने देना है। उसके बाद हमें उसमें डालनी है शक्कर या फिर आप गुड़ भी डाल सकते हो, जिससे और अच्छा टेस्ट आता है। उसके बाद हमें अदरक को और तुलसी के पत्तों को अच्छे से धो लेना है। अदरक को हमें इस तरीके से अच्छे से कीस कर चाय में डालना है। उसके बाद हमें तुलसी के पत्तों को ऐसे इस तरीके से तोड़कर चाय में डालना है। उसको अच्छे तरीके से बॉईल होने देना है। दोस्तों ये चाय बहुत अमेजिंग होती है, बहुत ज्यादा असरदार है सर्दी खांसी के लिए। जरूर ट्राई कीजिएगा इसे और मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा कि आपको ये चाय कैसी लगी।